खांसी के लिए कुछ घरेलू उपाय। अदरक जो खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। अदरक को चबाकर खाया जा सकता है, शहद के साथ मिलाकर खाया जा सकता है या अदरक का काढ़ा बनाकर पिया जा सकता है। प्याज खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। प्याज को कच्चा खाया जा सकता है या इसे उबालकर या भूनकर खाया जा सकता है। तुलसी खांसी से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। तुलसी के पत्तों को चबाया जा सकता है या तुलसी का काढ़ा बनाकर पिया जा सकता है। तो आप खांसी से राहत पाने के लिए भरपूर आराम करें, हाइड्रेटेड रहें, स्मोकिंग और प्रदूषण से बचें, अधिक गर्म तरल पदार्थ पिएं जैसे कि पानी, हर्बल चाय या सूप, गरारे करें, नमकीन पानी से भाप लें। यदि आपकी खांसी गंभीर है या 7 दिनों से अधिक समय तक रहती है तो डॉक्टर से परामर्श करें।